वहां डाल पर फल पकते थे और उनसे रोशनी निकलती थी। हम बहुत तेज दौड़ते थे मैदान से घर की ओर, कभी तो आगे आगे हम और पीछे पीछे बारिश। ऊंची घास की जड़ों के बीच छोटे छोटे फूल खिलते थे, किसी और ही पौधे से घास के अंदर झांकने पर ही दिखते थे। कभी जब अचानक मेघ घिर आते और शाम से पहले शाम हो जाती, मां हमें पुकारती हुई गांव के बाहर तक आ जाती। अगर हम देर तक जगे होते तो अंधेरे में कई तरह की आवाजें सुनते, जिन्हें दिन में कभी सुन नहीं पाते। कुएं में डोल डुबोने की आवाज, जानवरों की भारी सांस, कोई अकेला पक्षी ऊपर तारों के बीच बोलता जाता हुआ। फसल की कटाई के समय पिता थके मांदे लौटते तो मां कितने मीठे कंठ से बात करती। काली रात बहुत काली होती थी, सफेद रात बहुत सफेद होती थी। बहन की सहेली थी सुजाता, पोखर के घाट पर गाती थी। एक लड़का था घुंघराले बाल वाला दिवाकर, छिपकर उसका गाना सुनता। एक दिन सुजाता चली गई बंगाल, उसका परिवार भी, और दिवाकर रह गया बिहार में। कई लोग गांव छोड़कर चले जाते, फिर कभी वापस नहीं आते। बरसात में चलती पुरवाई, बहन के साथ हम बागीचे में भटकते। बहन दिखाती कि एक पेड़ कैसे भीगता है, ऊपर पत्तों से चू रहा होता पानी, जबकि भीतर की शाखें बिल्कुल कम गीली और नीचे का मोटा तना तो शायद ही कभी पूरा भीगता। वहां छाल पर हम गोंद छूते। बागीचे में हर ओर एक महक होती, खूब अच्छी लगती। मां जब भी नई साड़ी पहनती गुनगुनाती रहती। हम मां को तंग करते, उसे दुल्हन कहते। मां तंग नहीं होती, बल्कि नया गुड़ देती। गुड़ में मूंगफली के दाने भी होते। जब मां फुर्सत में होती तो हमें उन दिनों की बातें सुनाती जब वह खुद बच्ची थी। हमें मुश्किल से यकीन होता कि मां भी कभी बच्ची थी। दिया बाती के समय मां गाती, शाम में रोशनी करते हुए गाना उसे हर बार अच्छा लगता। मां थी अनपढ़, लेकिन उसके पास गीतों की कमी नहीं थी। कई बार नए गीत भी सुनाती। रही होगी एक अनाम ग्राम कवि। शाम की रोशनी के सामने वह गाती, हम सभी भाई बहन उसके बदन से लगकर चुप हो उसे सुनते। वह इतना बढ़िया गाती कि लगता वह कोई और काम न करे, लेकिन तभी उसे जाना पड़ता रसोई में। आंचल की ओट में दीप की लौ को हवा से बचाती वह आंगन पार करती। गोधूली में नीम के नीचे से हम उसे देखते रसोई में जाते हुए। जैसे तैसे रात होती जाती, हम मां से तनिक दूर नहीं रह पाते। आज सालों बाद भी मैं नहीं भूला मां का शाम में गाना। चांद की रोशनी में नदी के किनारे जंगली बेर का झरना, इन सबको मैंने बचाया दर्द की आंधियों से।